हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल इन गायत्रीज आर्ट। सो गाइस, आज हम एक कैनवास पेंटिंग करेंगे जो कि 10 बाय 12 इंचेस कैनवास बोर्ड पे की है। गाइस, ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें बिकॉज इट इज़ वेरी यूज़फुल फॉर द बिगनर्स। यहाँ मैंने एक सिंपल नेचर थीम का यूज़ किया है और मैंने एक्रेलिक कलर्स यूज़ किए। सो गाइस, विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस, सबसे पहले हम जेसो अप्लाई करेंगे हमारे कैनवास बोर्ड पे बिकॉज़ हमारे जो कलर्स है, अगर हम जेसो अप्लाई करते हैं तो कलर्स की जो शाइनिंग है वो बहुत ही अच्छी खिल के आती है। दैट्स वाई हम सबसे पहले एक बेस कोट जो रहेगा वो जेसो का अप्लाई करेंगे। मैंने गाइज यहाँ एक रफ़ स्ट्रक्चर बना लिया है पेंटिंग का, जैसे कि थोड़ा सा हाउस एंड क्लाउड्स एंड ट्रीज़ एंड जो मुझे बनाना था नेचर पेंटिंग का वो मैंने कैनवास बोर्ड पे रफली स्केच कर दिया है एंड देन उसी के ऊपर मैं पेंट करूँगी।
Thank you guys for watching my full video. If you like this video, then please do like, share and subscribe my channel. Thank you. Bye.